श्रद्धालुओं से मेरा अनुरोध है कि कोई भी व्यक्ति स्नान करने या जल भरने गंगा जी नदी में ज़्यादा आगे तक ना जाए। कृपया किनारे पर रहकर ही स्नान करें, क्योंकि लगातार 2 दिन से बारिश हो रही है। पहाड़ी क्षेत्रों में भी बारिश हो रही है लगातार, मैदानी क्षेत्र में भी बारिश हो रही है, जिस कारण गंगा जी का जल स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, बहाव भी बहुत ज़्यादा तेज है। इसलिए आए सभी श्रद्धालुओं से मेरा अनुरोध है कि गंगा नदी में ज़्यादा आगे तक जाके स्नान ना करें, कृपया करके किनारे पर रहकर ही अपना जल भरे और स्नान करें। इसलिए सभी लोगों से मेरा पुनः अनुरोध है कि कोई भी व्यक्ति गंगा नदी में ज़्यादा ना जाए, आगे किनारे पर रहकर ही स्नान करे और अपना जल भरे।